पार्लीमेंट मुद्दे खोल गया तो 14 के शुरू च 15 के शुरू 2015 के शुरू च धूरी की जिमनी चोण आ गई वो अरविंद खन्ना इस्तीफा दे गया तो 15 के शुरू च फरवरी मार्च च चोणा आ गई धूरी द प्रकाश सिंह बादल की सरकार थी तो आए संगत दर्शन कर लगे गोविंद सिंह लौंगोवाल जी उन्होंने उम्मीदवार से तो उस वेले इस टोल प्लाजे के लगन के चांस बन गए सी दंद कथा चल पी सी भी इतने बनू तब बादल साहब ने बड़े बादल साहब मुख्यमंत्री से उस वे तो उन्होंने थोड़े पिंड जा जाके ये गल कही संगत दर्शन च कि सानू वोटा पाओ ये टोल प्लाजा लगन नहीं देना सही है ना थोड़े पिंड भी आए हो वोटा पा दिया अप्रैल 2015 के गोविंद सिंह लौंगोवाल जी MLA बन गए बन साल आ भी बन लग गया तीन चार महीने बनने लगे टोल प्लाजे सात साल की म्याद सी 5/9/2015 5/7/2015 यह चल पाया पहली पर्ची कट की सी बादल साहब ने कहा नहीं लगन देना पर तीन चार महीने बना के क्योंकि पहली पता सी कि मोटा ले ली बात देखते हैं इन्होंने कौन पूछता तो इतने पर्चे कटन लग गए की कर सकते वोटा वापस ले नहीं सकते जमीन उतले दूजे पास वोटा वापस लैन फिर हूं नहीं मिलती हम नवी वोटी होगी चार महीने चल पाया सात साल की म्याद तो मैं पार्लीमेंट के मुद्दा उठाया कि जी मैनू यह दस दो जगह जगह टोल प्लाजे लागे ये टोल प्लाजा किन्ने पैसे लेंदा सी सिंगल दे कार दे 60 रुपये आन जान दे 90 जड़े लाइट कमर्शियल व्हीकल ने उन्हां दा 95 जान दे जे डबल लेना 145 बस ट्रक जिहड़े 2XL वाले ने 200 रुपया एक बार दा 295 आन जान दा 3XL 210 एक बार दे 320 आन जान दे 4-6XL 310 कले जान दे 460 आन जान दे ते बड़े साइज दे 6-7XL जिहड़े ट्रक चलते ने जां वहीकल चलते ने 375 कले जान दे 565 आन जान दे ए रेंज वीरो जदों एकड़ा है एकड़ा कल्ला है इधर नूं गल जो उधर नूं है इधर नूं हो जाओगे उधर नूं है इधर नूं हो जाओगे उधर नूं है इधर उधर पर घोर है जदों इन्ना ट्रक वाले नूं दिल्ली तो चलते ने महाराष्ट्र तो चलते ने गुजरात तो चलते ने चेन्नई तो चलते ने जो टैक्स दिंदे ही आउंदे ने वो चीज जिहड़ी 5 रुपये की होंदी है इत्थे आके 95 रुपये की हो जाती है क्योंकि ये टोल प्लाजा दे पैसे जड़े ने वो तो व्यापारी ने तो यह कहना जी इन्ने टोल प्लाजे तो लगते थे मैं तारीख बताऊंगा कर करा के कि ना कि गल अपने पे आके निपटती है 7 साल हो गए चला लिया 2017 च वोटा पईआं तां कांग्रेस जित गई जितन सारे दर्द लोगों फैल गई इल्जाम कह लो
ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਜੇ ਪਿਆ ਲਿਆ ਉਹਨੇ ਹਿੱਸਾ ਪਾ ਲਿਆ ਲੈ ਵੀ 2 ਰੁਪਏ ਉਹਦੇ ਨੇ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵੇ ਘਰ ਕਰੇ ਕਹਿਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਜਾਂ ਫਲਾਨਾ ਤੈਨੂੰ ਇੱਧਰ ਦੀ ਸੜਕ ਜੀ ਵੀ ਬਣਾਈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੀ ਚੱਲ ਹੁਣ ਤਾਂ ਹੈਗੇ ਨੇ ਕਰੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਜੱਟ ਗਈ ਜੱਟ ਗਈ ਸੋ ਵੀਰੋ ਸੰਗਰੂਰ ਤੋਂ ਲੁਧਿਆਣੇ ਜਾਣਾ 70 ਕਿਲੋਮੀਟਰ 2 ਨੇ ਇੱਕ ਅਹਿਮਦਗੜ੍ਹ ਦੇ ਪਰਲੇ ਪਾਸੇ ਆ ਜਾਣੀ ਕੇ ਉਨੇ ਦਾ ਹੀ ਡੀਜ਼ਲ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਉਨੇ ਦਾ ਹੀ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ੇ ਜਾਣੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਡੀਜ਼ਲ ਜਿਹੜਾ ਪਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਦੁੱਗਣੇ ਰੇਟ ਤੇ ਪਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਨੇ ਪੈਸੇ ਹੋਰ ਦੇਣੇ ਪੈਣਗੇ ਸੜਕ ਤੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਨੇ ਮੁੱਦਾ ਉਠਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਡੀ ਖਰੀਦਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ੋਰੂਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤਾਂ 8% ਉਸ ਗੱਡੀ ਦੀ ਕੀਮਤ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਰੋਡ ਟੈਕਸ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਰੋਡ ਟੈਕਸ ਉਹਦੀ ਕੀਮਤ ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਦੀ ਵੀ ਗੱਡੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ 2 ਟੈਕਸ ਮਤਲਬ ਸੜਕਾਂ ਦਾ ਟੈਕਸ ਵੀ ਗੱਡੀ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਤੁਰੂਗੀ ਤੇ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਲਾਤੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਸੜਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਈਏ ਫਿਰ ਜਾਂ ਉਹ ਟੈਕਸ ਫਿਰ ਕਿਹੜੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਥੋਂ ਉੱਥੇ ਲੈਣੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸੜਕ ਹੀ ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਲੈਣੀ ਹੈ ਮਤਲਬ 90 ਰੁਪਏ ਦੇ ਕੇ ਸੜਕ 24 ਘੰਟਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਹੋ ਗਈ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਉਹ ਪੈਸੇ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਕਿੱਧਰ ਗਏ ਸੋ ਵੀਰੋ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕਲੋਜ਼ ਪਾ ਲਏ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਕਰ ਲਏ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਹ ਫਾਈਲ ਆਈ ਮੈਂ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਮੈਂ ਦੱਸਣ ਆਇਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਉਹਨਾਂ ਫਾਈਲ ਆਈ ਕਹਿੰਦੀ ਜਾਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਵਧਾਓ ਜਾਂ 50 ਕਰੋੜ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਪੈਸੇ ਦੇਣੇ ਪੈਣੇ ਮੈਂ ਕਾਹਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੰਗਰੂਰ ਤੋਂ ਲੁਧਿਆਣੇ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਉਹਨੇ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ੇ ਵਾਲੇ ਮੰਗਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕਾਹਦੇ ਮੰਗਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਕਰਕੇ ਘਾਟਾ ਪੈ ਗਿਆ ਤੇ ਕਰੋਨਾ ਕਰਕੇ ਘਾਟਾ ਪੈ ਗਿਆ 6 ਮਹੀਨੇ ਵਧਾਓ ਜੀ ਇਹਦੇ 6 ਮਹੀਨੇ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਚਲਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈ ਜਾਏ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੇ ਮੈਂ ਦੋਨੇ ਨਾ ਕਰਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕਰੋਨਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਨੈਸ਼ਨਲ ਡਿਜ਼ਾਸਟਰ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਤੇ ਕੁਦਰਤੀ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕੁਦਰਤੀ ਆਫਤ ਆਈ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਇਕੱਲੇ ਇਸ ਏਰੀਏ 'ਚ ਆਈ ਸੀ ਤੇ ਕਰੋਨਾ ਕਰਕੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਡਾਊਨ ਹੋ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਤਾਂ ਘਾਟਾ ਝੱਲਿਆ ਹੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਚੱਲੋ ਨਾ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਕਰੋਨਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਰੋਨਾ ਲੋਕਾਂ 'ਤੇ ਆਇਆ ਬਸ ਨੰਬਰ 2 ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਮੋਦੀ ਜੀ ਨੇ ਗਲਤ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ 1 ਸਾਲ ਕਿਸਾਨ ਉੱਥੇ ਅੱਜ ਰਾਤ 12 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਤੇ ਤੋਂ ਕਹਾੜਾ ਇਹ ਦੋਨੇ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ੇ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ ਇੱਧਰ ਸੂਏ ਪੈ ਕੇ ਨਾਨਕਿਆਂ ਨੇ ਕੋਈ ਨਿਕਲਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰੋਂ ਚੋਰੀਆਂ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਛਾਤੀ ਚੌੜੀ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਆਪਣਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲੈ ਕੇ ਇਸੇ ਸੜਕ ਤੇ ਆਓ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਸੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸੋ ਵੀਰੋ ਇਹ 2 ਦਾ ਅੱਜ ਮੈਂ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਆ ਕਿ 2 ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ੇ ਬੰਦ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਮੁਆਵਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਮੁਲਕ ਨੇ ਚੱਲਿਆ ਕਰੋਨਾ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਵੀ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ ਦਾ ਅੰਦੋਲਨ ਸੀ ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕੇਂਦਰ ਨੇ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਗਲਤ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣ ਗਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਗਲਤ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਪੈਸੇ ਸਟੇਟ ਕਿਉਂ ਦੇ ਵੀ ਸੈਂਟਰ ਨੇ ਗਲਤ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਇਆ ਸਟੇਟ ਪੈਸੇ ਕਿਉਂ ਦੇਵੇ ਤੁਹਾਡਾ ਪੈਸਾ ਸਾਰਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਇੱਥੇ ਮੇਰੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ 6 ਮਹੀਨੇ ਛੱਡ 10 ਮਹੀਨੇ ਕਰਨਾ 4 ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪਰ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਤੇ ਯਕੀਨ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ 1-1 ਰੁਪਈਆ ਤੁਹਾਡਾ 1-1 ਰੁਪਈਆ ਜਿਹੜਾ ਲੁੱਟਿਆ ਗਿਆ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਹਜੇ ਹੈਗਾ ਉਹ ਲੁੱਟਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਜਿਹੜਾ ਲੁੱਟਿਆ ਗਿਆ ਉਹ ਵਿਆਜ ਸਮੇਤ ਵਾਪਸ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਇਹ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣੇ ਲਿਖ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਕਹਿੰਦੇ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ 20 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੀ ਮੰਗਦੇ ਸੀ ਮੈਂ 1.5 ਸਾਲ ਉੱਪਰ
हो गया ना बचा दो किन्ने करोड़ा रुपया होर कल धूरी वाले थोड़ी लंघ दिया किन्ने होर लोग दिल्ली नू जांदे ने किन्ने लोग लुधियाने लोग किन्ने जनता जिहड़ी आ बची है लोगों का पैसा बचे और एग्रीमेंट के विच जिहड़े साइन होए ने उहदे मुताबिक असीं सही आ। सो ये गल दसण लई मैं तुहाडे कोल आया क्योंकि इदू पहला कदे टोल प्लाजे ते कोई मुख्यमंत्री आया नहीं होना वो तो उठी है कमर से सैन कर लेंगे अपन तो वो पता लगता भी लग गया भाई हर महीने पैसे बढ़ जाते हैं। देखो मैं पार्लीमेंट भी यह गल की फर्ज कर लो टोल प्लाजा लाना है सड़क वाले ना गल हुई कहते 100 करोड़ लगूगा जी सड़क से वो कहते टोल ला लियो एक बंदे बह जाते हैं गिन लग जाते हैं भी किनिया गड्डिया लंघ दें वो कहते जी 120 गड्डिया इधर लंघ दी ने 110 इधर लंघ दी ने इस करके जी असं इन्ने पैसे ला दिए टोल दे सू रोज भी इन्नी इनकम होने लग जूगी तो इन्ने साल साढ़े पूरे हो जाएंगे साढ़े ना इन्ने साल एग्रीमेंट करो कर लेंगे ने अगले साल गड्डिया बढ़ जाए ने गड्डिया 120 की बजाय 200 हो जाए ने वह रेट नहीं घटाते ना साल घटा भी साल कटा साल तो उदू अगले साल गड्डिया दुगनिया दुगनिया हो जाए ने वो रेट नहीं घटाते वो भी चक देंगे 5-10 रुपये चेपियां ही लगिया हो आप लिखण वे होर सी बंद चेपियां ही ला देने भी हूँ 95 हूँ 100 टेप ही लगी होनी इतनी लगी होनी तो इस करके जनता के पैसे असं अपना पैसा मानते हैं जनता के पैसे सरकार का पैसा मानते हैं और सरकार के पैसे जनता का पैसा मानते हैं इस करके थोड़े न अज संवाद करना आया मैं कि अज 12 बजे रात को ये टोल प्लाजा बंद हो जूगा वो दूजा भी हो जूगा अहमदगढ़ को जो ले रहे हैं वो भी बंद हो जूगा तो कल सवेरे जो तुम अपने कामों कर संगरूर या अपने कामों कर इधरों धूरी में जाओगे तो तुम कोई पैसा नहीं दोगे कोई इन्हों टेंशन नहीं देंगे कोई असं इन्हों सरकार चो पैसा नहीं देंगे असं ऐसे तीन तरीकों ही असं काम करना है यही उम्मीदा तुम साढ़े तो लाइया हुई ने कि चलो अपने वर्गे आ गए अपनी सोचते ने इदू पहला कंपनियां मेरे को कंपनियां बहुत आ रही ने टाटा स्टील आ गई टाटा स्टील अपना प्लांट ला रही है लुधियाने को एक पिंड है जमशेदपुर तो बाद इंडिया का दूजा सब तो बड़ा स्टील प्लांट है जर्मनी दी कंपनियां आ रही ने मर्सिडीज के पुर्जे बनाने वाली कंपनियां आ रही ने वो हुण क्यों आ रही ने क्योंकि हुण वो जदों आउंदे ने मेरे को एग्रीमेंट पंजाब नाल करन आउंदे ने तो जो पहला आते एग्रीमेंट एक परिवार ना करना आते क्योंकि वह कहते तू पहला सानू कि दोगे वह कहूँ मतलब सानू वह कहती असं तो 2000 मुंडे कुड़ियों काम देवे वह कहते गोली मारो छो काम सानू दसो कि एग्रीमेंट परिवार ना फिर वह एग्रीमेंट करते नहीं सी कि मध्य प्रदेश वह कितने राजस्थान कि होर चले जाए जो मेरे को मैं उन्होंने कहना काम किन्या दोगे वो कहते जी 2000 मैं ना 2500 करो यूनिट एक होर बधा लो बिना कोई रिश्वत दे थोनू CLU थोनू पोल्यूशन सर्टिफिकेट क्लीयरेंस सारिया मिलनगियां बस साडे धीआं पुत्तां नू काम दिओ साडे मुंडे कुड़ियां नू काम दिओ और पंजाब तो ही होने चाहिए वो काम करन वाले जे कोई बाहरों मंगा पैदा है कोई इंजीनियर जोड़ा इतने नहीं मिलता थानू महाराष्ट्र चो मंगा पै रहा है बंगलौर तो मंगा पै रहा है बस सानू एक बार वह कोर्स दस दो कि उन्हें कहड़ी डिग्री की है उ कारज खोल के असं इतने थानू अगले साल वह भी दे देंगे कम दो सो आेनती कर ली मैं थोड़े को आया मैं मीडिया का भी बहुत धन्यवाद करता बहुत छोटी जी सदे से तुम इतने पहुंचे हो संगरूर का धोरी का मीडिया और गर्मी है और आप उधर भी मिलेंगे तो इन्हों हूँ अच्छ 12 बजे तक लंगर लंघा लैन महीने लंघते हैं तो उस तो बाद फिर
मिलते रहेंगे धूड़ी वाले का मैं जे हर थां बाद भी धन्यवाद कर लग जा ता भी कई जन्म लेने पैणगे धन्यवाद करन लई इन्ना प्यार का करजा धूड़ी वाले ने चढ़ाया मेरे सिर सो मैं आता जाता रहूंगा मेरा परिवार आता जाता रहा क्योंकि पूरी जिम्मेवारी सारे पंजाब की है ता करके तुसी ये ना महसूस करो कि भगवंत मान कितने आया नहीं सगो माण महसूस करो कि कोई गल नहीं इतने की फिक्र ना कर उधर देख के मैं उधर का पंजाब ठीक कर लिए तो सारा पंजाब ठीक कर लिए तो जिस तरह चीमा साहब ने कहा भारत है वांग मुंदरी विच नग पंजाब का यह नग की जिहड़ी चमक है ना वो फिक्की जी पै गई सी इहनू दुबारे चमकाउणा है खेडां वाला प्रोग्राम देखो शुरू किया थोड़े बच्चे खेडां वल जा रहे हैं पहले भुल ही गए सी असीं पंजवीं छेवीं सत्तवीं अठवीं नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं वाले बच्चे ने खेडां ही भुल गए सी असीं बास्केटबाल उच्ची छाल जिमनास्टिक हैंडबॉल बॉक्सिंग तुसीं देखिया होणा जलंधर प्रोग्राम किया किन्ने बच्चे आए 4 लाख के करीब बच्चों ने रजिस्ट्रेशन करा ली कि असीं हिस्सा लेना है 2 महीने चलनगियां खेडां खेडणगे जित के आउणगे मामा खुश होणगियां उन्होंने घ्यो खवाउणगियां ते उन्हां दा भी ध्यान शाम नूं एक्सरसाइज वल जाऊगा कितने बुरी संगत वाल पैन जा ड्रग डुग बारे सोचने नहीं आप आने वाली पीढ़ी को भी बचा रहे हैं जेडे ड्रग के पै चुके हैं उन्होंने भी अपना वापस लेके आ रहे हैं कि आज आप दोबारे इसे पंजाब नूं पंजाब बनाइए रंगला पंजाब बनाइए इन्नी हाजरी मेरी कबूल कर लो तो मैं थोड़ा बधाई देना आया अज के कल तो बाद यहोजे वेले जो तुम 2 टोल प्लाजे संगरूर तो लुधियाने तक के जिहड़े तुहाडे लगभग 180 रुपये जे आउण जाण भी कर लिए 90 इत्थे 90 उत्थे 180 रुपये जिहड़े ने आउण जाण दे बचणगे उस 180 नाल कोई बच्चों कढाउणे कोई फीस जवाकों की तो बिजली के बिलों का तुहानू पता ही है आने वाले दिनों के असीं ये करांगे कि 51 लाख बिजली के बिल जिहड़े ने जीरो आउणगे 74 लाख चों 22-25 लाख आ गए क्योंकि हर रोज बिल बनते हैं सू पुरानी डेट के बिल अजे चल रहे हैं जो अगस्त 31 तक के कंप्लीट हो गए असी वो थोड़े सामने दिखा देंगे वो गरंटी भी पूरी करके असी दिखाती जोड़े कहते कितों आगे जी पैसे जे वो उन्होंने मैं कहना चाहना नीयत साफ हो गए तो सब कुछ हो जाता है बहुत बहुत मेहरबानी।